दोस्तों आपका भी एक यूट्यूब चैनल है और आप मोटिवेशनल वीडियो या फिर इंटरटेनमेंट का वीडियो बनाते हैं तो आपको जरूरत पड़ती है इस तरह के साउंड इफेक्ट म्यूजिक को। तो आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि इस तरह के साउंड इफेक्ट म्यूजिक आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल कॉपीराइट फ्री। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। होम स्क्रीन में आने के बाद आपको चले जाना है यूट्यूब पर। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है पॉप इफेक्ट साउंड नो कॉपीराइट, जिससे मैंने सर्च कर लिया। आपको सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर ढेर सारे साउंड आ जाएंगे। यह सब जितने भी साउंड दिख रहे हैं आपको सब कॉपीराइट फ्री है। आप चाहें तो इसे डाउनलोड करके अपने वीडियो पर यूज कर सकते हैं। इससे आपको कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएंगे।